आप किस किस की आवाज निकालते हैं? मैं बहुत सारे जानवर का आवाज निकालता हूँ। अच्छा, एक एक करके निकाल के बताइए। मैं अभी कुत्ते का, बड़ा वाला कुत्ते का आवाज निकालने वाला हूँ। और किसका? और मैं छोटे वाले कुत्ता का भी निकालने वाला हूँ। हाँ। और किसका? और मैं बिल्ली का भी आवाज जानता हूँ। हाँ, बताइए। और किसका? और मैं लड़ते हुए बिल्ली का भी आवाज जानता हूँ। और किसका इसका जानते हैं? मैं डक का भी आवाज जानता हूँ। हाँ, बताइए। और किसका कुछ? और मैं गाय का। हाँ, बताइए।